दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जिसका नाम है सुपर एंटरटेनमेंट। और मैं विक्रमजीत सिंह आपके लिए लेकर आया हूं एक नई वीडियो फिर से। और इसका माई ट्रैक्टर माई इन्फॉर्मेशन या फिर माई ट्रैक्टर माई चप्पल, मजाक कर रहा हूं। चलिए आइए ट्रैक्टर की बात करते हैं। ये ट्रैक्टर जो है 4455 VT, ये मेरा खुद का ट्रैक्टर है। और ये मेरे फादर ने सन 2015 में जनवरी में लिया था। और उसके बाद अभी तक मैंने 925 घंटे इसको चलाया है टोटल, क्योंकि मैं अपने खेतों में इसका यूज़ करता हूँ। और सिंपल सी स्पेसिफिकेशन के साथ इस ट्रैक्टर के बारे में थोड़ी बात करते हैं, पावर ट्रैक के बारे में, कैसा ट्रैक्टर है और कैसा चलता है। तो सामने के टायर 750-16 के हैं इसमें, जो 50 या 55 HP की श्रेणी में आते ही हैं नॉर्मल। और पीछे के टायरों की बात करता हूँ मैं, तो 16-9-28 के हैं। ऑप्शनल जो आते हैं इसमें 14-9-28 के भी आप टायर ले सकते हो। तो इधर कुछ नहीं है, इधर आप देख सकते हो यहाँ पर इंडिकेशन लाए, ठीक है। एक बेट यहाँ पर इंडिकेशन है और एक लाइट इंडिकेटर है, सॉरी माफ़ी चाहूँगा। और इधर बात करें हम लोग तो 4 सिलेंडर डीजल इंजन 2700 CC का। और इसमें आपको मिलेगा 55 HP का इंजन। कंपनी क्लेम करती है जो बिल होता है वो 50 HP का होता है, लेकिन एक्चुअल जो है 54.9 HP का ही है ट्रैक्टर 4455 VT। और यहाँ पर मिलेगा डीजल फिल्टर, और यहाँ पर आपको मिलेंगे दो ये डीजल फिल्टर। ये तो डीजल साफ करने का फिल्टर होता है, आपको तो सबको पता है, क्योंकि पानी वानी आ जाए तो इससे निकाल सकते हैं नॉर्मली, है ना। तो इधर हम बात करें 4455 VT की। सबसे पहले हम टैग लाइन की बात करते हैं। 4455 VT पहले पावर ट्रैक ने निकाला था 455, और ये BT नहीं था, वो होता था 53 HP का। कंपनी क्लेम करती थी 50 HP का, लेकिन वो 53 HP का होता था। और उसमें ये पावर स्टीयरिंग वगैरह उपलब्ध नहीं था। वो बहुत पुराना ट्रैक्टर था, सन 2001-2002 का लगभग। फिर 2013-14 में इसको लॉन्च किया इसने 4455 VT को 14 खरीद में। और इसमें ये नई नई चीज़ें लेके आया। पावर स्टीयरिंग यहाँ पे देख सकते हैं, ये सबसे टॉप मॉडल है सुपर मैक्स एपिसाइक्लिन डायरेक्शन, इर्गो शिफ्ट पावर स्टीयरिंग, एक्स्ट्रा HD फ्रंट एक्सल जो कि एडजस्टेबल है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, नॉर्मली मैंने आपको बताया कि इतने CC का 2700 CC का और 55 HP का ट्रैक्टर है। इधर हम बात करते हैं केबिन की। तो केबिन में मुझे सबसे अच्छी बात लगी, क्योंकि मैं इसको चलाता हूँ ट्रैक्टर को, तो ये लार्ज केबिन स्पेस आपको इसमें मिलेगा। आप आराम से बैठ सकते हैं, आराम से ड्राइविंग कर सकते हैं। खेतों में जुताई करने के लिए आपको बहुत अच्छा केबिन स्पेस मिलता है, अपेक्षाकृत जॉन डियर के से बहुत अच्छा स्पेस इसमें आपको मिलता है। पीछे की बात करें तो ट्रैक्टर का जो ओवरऑल डायमेंशन है बहुत स्ट्रॉन्ग दिया है। मेरे पास है इसलिए मैं इसकी कोई बड़ाई नहीं करूंगा दोस्तों, लेकिन मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रैक्टर दिया है। फाइबर बॉडी नहीं है पूरी, इसमें मेटेलिक बॉडी आपको मिलेगी। इधर हम बात करें तो एक छोटी सी पीछे हेडलाइट मिलेगी आपको, जो कि जलती है अभी भी। और इधर आइए तो यहाँ बात करेंगे, आपको दो हाइड्रोलिक फ्यूल लाइन मिलेगी आपको। मतलब इससे आप बड़ा डंपर भी उठा सकते हैं, जो कि बड़ी ट्राली होती है 300 फीट की, 350 फीट की, उस हिसाब से जो पंजाब के एरिया में चलती है, हरियाणा पंजाब के एरिया में चलती है बड़ी ट्राली, क्योंकि वो समतल एरिया है, वहाँ पर ज़्यादा घाट है नहीं। और बात करें यहाँ पर PTO की, तो PTO आपको इसमें मेरे हिसाब से 3 PTO है। मैं तो इसको 3 PTO बोलता हूँ, इसलिए बोलता हूँ 3 PTO। हो सकता है 1 PTO या 2 PTO। एक तो इसमें 540 डायरेक्ट PTO है, दूसरा इसमें मल्टी स्पीड PTO है। आप गियर लगाओगे, गियर के हिसाब से PTO चलेगा, जिसका वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, सिंगल PTO वर्सेस रिवर्स PTO और ड्यूअल PTO और मल्टी स्पीड PTO। मुझे याद नहीं, मैंने बहुत समय पहले बनाया था, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप उसको देख लेना कि सिंगल PTO कैसे काम करता है और मल्टी स्पीड PTO कैसे काम करता है। तो ये हो गया PTO की बात हमारी। यहाँ पर बात करें तो ये जो बहुत स्ट्रॉन्ग दिया गया है इसमें, मुझे तो बहुत अच्छा लगा पावर ट्रैक का। ये अपेक्षाकृत मैं बात करता हूँ इसी श्रेणी में लोगों जो आते हैं बाकी ट्रैक्टर, तो उनमें इतना मजबूत मुझे लगा नहीं, लेकिन मुझे बहुत मजबूत लगा, क्योंकि मैं यहाँ पर जो ये काली मिट्टी होती है बहुत टाइट मिट्टी होती है। इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। यहाँ पर दिया एक टूल बॉक्स, मैंने इसमें 5-6 किलो वजन रखता हूँ। ये देखो, यहाँ थोड़ा भी रखा है मैंने इसमें, ये पीने वगैरह सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ठीक है, थोड़ा ठोकना पड़ता है, पुराना हो गया। इधर बात करें तो सीटों पे गद्दे भी दे दिए, ये अच्छा है, कम से कम साइड वाला बैठेगा ना तो उसका पिछवाड़ा नहीं दुखेगा, ठीक है। मैं मजाक कर रहा हूँ आपके साथ। और यहाँ पर उसकी कमर भी नहीं दुखेगी पीछे, क्योंकि ट्रैक्टर में कोई शॉक ऑफ सिस्टम होता ही नहीं है पहली बार। इसी ट्रैक्टर सिर्फ टायरों के बेस पे चलता है, तो गद्दे दे दिए भैया, अच्छी बात है। सीट भी नॉर्मल ही है इसकी,
ज़्यादा नहीं, नॉर्मल ट्रैक्टर में जो मिलती है वो इसमें स्प्रिंग लगा है सीट में। इधर आके बात करते हैं हम लोग, तो फिर यहाँ पर दो आपको ऑयल फिल्टर मिलेंगे, 2 ऑयल फिल्टर मिलेंगे। ये जो ऑयल फिल्टर है, ये ऑयल फिल्टर कंट्रोल करता है जो लिफ्ट हम उठाते हैं जुताई करते समय, हाइड्रोलिक जो होती है, ड्राफ्ट और पोजीशन। इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आप देखना चाहो तो, ड्राफ्ट और पोजीशन कैसे काम करती है, इसका भी लिफ्ट में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। इधर आप देख सकते हैं ये सेल्फ है या डायनामो है। मुझे दोस्तों इसकी नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है। उसका रीज़न ये है कि ये इलेक्ट्रॉनिक चीज़ हो जाती है दोस्तों, इसलिए मुझे इसकी नॉलेज है नहीं। कई लोग कहते हैं तो सेल्फ को डायनामो बोल देते हो आप, और तुम डायनामो को सेल्फ बोल देते हो, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मुझे हिसाब से शायद ये सेल्फ होगा। मैं इसके बारे में पढ़ के अच्छे से एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगा आप लोगों के लिए, माफ़ी चाहूँगा अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया तो। फिर इधर की बात करें तो जब मेरे फादर ने ये ट्रैक्टर लिया था 2015 जनवरी में, तो उनको सबसे अच्छी बात जो इसमें लगी ट्रैक्टर में, और जो मुझे भी आज तक लगती, जो बाकी ट्रैक्टरों में मुझे देखने को नहीं मिलती, शायद आप भी इससे सहमत होंगे, तो मैं कैमरामैन कहूँगा एक बार ज़रा इसको आप ज़रूर दिखाइए। ये जो फ्रंट एक्सल है इसका बहुत मोटा और मजबूत है, 4 इंच 4.25 इंच की इसकी ये चौड़ाई है, और 6 इंच से ज़्यादा ही होगी इसकी ये लंबाई है, मतलब ऐसे कह सकते हैं ऊंचाई है। तो काफ़ी मोटा और काफ़ी हैवी एक्सल दिया, और एडजस्टेबल है, आप एडजस्ट कर सकते हो इसको, खेतों में चलाने के हिसाब से जो क्यारियाँ काटते हैं उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, और आप बेहतर जानते हैं किस हिसाब से हमें एडजस्ट करना है। तो इधर हम बात कर लेते हैं साइलेंसर की। साइलेंसर ये 2013-14 का लॉन्च हुआ ट्रैक्टर, तो उस हिसाब से जो साइलेंसर का है दिखने में लुक है वो ओवरऑल ठीक है, क्योंकि उस हिसाब से ट्रैक्टर भी हर चीज़ का एक ओवरऑल आता था। आज से 5-6 साल पहले की बात है जब ये लॉन्च हुआ था, तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा लुक दिया, ठीक ही लुक दिया पावर ट्रैक ने। इधर हम बात कर लेते हैं, सामने 2 हेडलाइट दिए, और कुछ हेडलाइट इस तरह की दिखती है इसमें पावर ट्रैक में। अब तो यूरो 50 और यूरो 60 भी आ गए, उनका वीडियो मैंने बनाया था, लेकिन इस तरह का वीडियो मैं एक और बनाऊंगा जाकर वहाँ पर डीलरशिप एजेंसी में। यहाँ पर दिया है सामने सूखा एयर क्लीनर। सूखा एयर क्लीनर को मैं खोल कर दिखाऊंगा, और एक जाली दी है ताकि ज़्यादा डस्ट या कचरा ना जाए। ये देखिए कचरा यहाँ पर ये रुक जाता है जाली की वजह से। ये सभी ट्रैक्टरों में अमूमन दिया जाता है, जॉन डियर में और अच्छा देते हैं, जैसे कि मैंने जॉन डियर के ट्रैक्टर देखे हैं, मुझे लगता है। ये सूखा एयर क्लीनर काफ़ी बड़ा दिया है, काफ़ी बड़ा दिया है, आपको जल्दी साफ़ करने की ज़रूरत है नहीं, देख सकते हो आप। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ। बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर बीटी का लोगो है, आप देख सकते हो। बीटी का मतलब है बिजनेस ट्रैक्टर। 4455 बीटी जो टैगलाइन है वो उसका मतलब है बिजनेस ट्रैक्टर, पावर ट्रैक। इधर हम बात करें तो स्टिकर चिपकाए में पावर ट्रैक के, क्रोम फिनिश तो नहीं है इसमें ज़्यादा। तो ओवरऑल हमारी बात ये हो गई ट्रैक्टर के बारे में। अब मैं दोस्तों आपसे बात करना चाहता हूँ, अगर कुछ जानकारी छूट गई तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं ज़रूर बताऊँगा, क्योंकि ट्रैक्टर तो अपने घर में है भाई, कभी भी 1 वीडियो शूट कर सकते हैं इसका। और 4455 बीटी पावर ट्रैक ने इसको लॉन्च किया था, पावर ट्रैक 4455 बीटी बिजनेस ट्रैक्टर, बिजनेस के लिए। आप इसमें इसमें आप वो चलाएं, सामने क्या होता है मैं भूल जाता हूँ कई बार दोस्तों, डोजर चलाएं या लोडर चलाएं या फिर प्लाउ चलाएं, ट्रॉली चलाएं, बड़ी वाली ट्रॉली चलाएं, हाइड्रोलिक ट्रॉली जो होती है, डबल डंपर वाली, डबल जो पाइप दिखाई थी मैंने आपको पीछे, वो वाली 320 फीट की, 300 फीट तक की चलाएं आप, इसलिए इसको बिजनेस ट्रैक्टर की टैगलाइन दी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, मेरे से ये पूछते हैं कि सबसे पहले आप वीडियो में ये बताया करें, तो आज मैं वीडियो में यही चीज़ बताऊँगा। इसमें 7.5 लीटर इंजन ऑयल आता है, 7.5 लीटर, जो कि बाकी ट्रैक्टरों की तुलना में थोड़ा कम है, तो अच्छा है। सर्विस में ज़्यादा पैसे नहीं लगते, इसकी सर्विस के पैसे जो लगते हैं मुझे 3400 रुपये करीब लगते हैं। 2000 का इंजन ऑयल आ जाता है, कुछ फिल्टर वगैरह ले लेते हैं, कुछ वो मैकेनिकल चार्ज वगैरह ले लेते हैं जो आते हैं मिस्त्री लोग ठीक सर्विस करने के लिए। उसके बाद इसकी जो फ्यूल इकोनॉमी है मैं बताता हूँ। कंपनी बोलती है 4 से 5 लीटर खाएगा, 4 से 5 लीटर खाता है, चलो ठीक है, लेकिन मैं इससे सहमत नहीं हूँ 4 से 5 लीटर में, क्योंकि रीज़न ये था कि जब मैंने इसमें 5 फीट का रोटावेटर चलाया, हो सकता है कि यहाँ की ज़मीन बहुत ज़्यादा टाइट है, इस वजह से काली मिट्टी है, सूख बहुत जल्दी जाती है, पानी का ऑब्जर्वेशन बहुत कम करती है ये। तो जब मैंने इसको चलाया था 5 फीट के रोटावेटर में, 5 फीट के रोटावेटर में इसने मेरे से 6-6.5 लीटर डीजल खा गया, ये 1700-1800 आरपीएम में।
दूसरी बात, जब मैं कल्टीवेटर चलाता हूँ तो 6 लीटर डीजल खा जाता है ये नॉर्मल 1500 RPM में। कुछ ज़्यादा RPM में चलाऊँगा मैं लो तीन में तो फिर ट्रैक्टर बाउंस मारेगा, जंप मारेगा, कोई मतलब है नहीं। तो खुद के घर में ट्रैक्टर चलाना है तो अपना RPM ज़्यादा रख सकते हैं आप और दूसरी बात करता हूँ प्लाऊ, तो 3 हल वाला प्लाऊ, मतलब 3 हल वाला प्लाऊ मैंने इसमें चलाया है और बहुत टाइट ज़मीन में चलाया है। 1500 RPM 1600 RPM में, लो 3 में और हाई फर्स्ट में जब मैंने चलाया था प्लाऊ खुद के यहाँ पर पानी देकर ज़मीन जो ढीली हो जाती है उसमें मैंने चलाया था तो इसने 5 लीटर खाया था। और बाकी जो औसतन में चलाता हूँ टाइट ज़मीन में तो 3-3.5 लीटर प्लाऊ में खाता है। तो औसतन में इसका एवरेज निकालता हूँ 5 से 6 लीटर ये ट्रैक्टर 6 लीटर ये 1 घंटे का आराम से खाता है। तो ये बात मुझे थोड़ी हजम नहीं हुई कि सेल करते हैं आप ट्रैक्टर 4 लीटर कह के और खाता है वो 6 लीटर। और तो इस बारे में मेरी काफ़ी बहस भी हुई पावर ट्रैक के जो आते हैं उनसे कि भाई पावर ट्रैक बहुत ज़्यादा डीजल खाता है। अन्य ट्रैक्टरों की अपेक्षा मैंने चलाए नहीं, लोग कहते हैं जॉन डीरे कम खाता है, लेकिन उनका भी पर्दाफाश हुआ एक ना एक दिन पावर ट्रैक हो गया। चलिए इधर मैं बात करता हूँ आपसे। ट्रैक्टर का लुक देखा, यहाँ पर एक आईना भी दिया है, मैंने दिखाना भूल गया। बहुत सारी चीज़ें जो मैं भी आपको नहीं बता पाया, तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगा माई ट्रैक्टर माई इन्फॉर्मेशन के पार्ट में। और दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है और मेरी जो जानकारी है वो आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। क्योंकि ये चैनल जब मैंने बनाया था तो मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इतने ज़्यादा बड़े स्तर पे पहुंच जाऊंगा, 90,000 सब्सक्राइबर 91,000 सब्सक्राइबर तक पहुंच जाऊंगा, लोगों का इतना प्यार मिलेगा। अब मैं ये चैनल सिर्फ आपके लिए और मेरे लिए करना चाहता हूँ, इसकी वीडियो बनाना चाहता हूँ। मुझे यूट्यूब अगर मेरी एडसेंस नहीं भी चालू करता कोई दिक्कत नहीं है, मत करो। मेरे किसान भाई हैं उनके लिए इन ट्रैक्टरों की वीडियो बनाना चाहता हूँ, खेती की वीडियो बनाना चाहता हूँ, हर चीज़ की वीडियो बनाना चाहता हूँ। तो इसलिए अपना प्यार और अपना साहस मुझे ज़रूर देते रहें। थैंक यू सो मच दोस्तों। इसी तरह से आपके लिए नई वीडियो बनाता रहूँगा। थैंक यू सो मच।